तो बर्तमान आम बाहरी पड़लु यहाँ भवानीपटना स्टाच्यू छकरू सिनेमा हल रास्ता आड़े पलि आसलु। तो आसला बेले जगह बेस लोग कन्फ्यूजन होसन कि जगह भी सब लोग अच्छे लेफ्ट साइड रास्ता अच्छे एन हनुमान मंदिर थे जो लेफ्ट साइड रास्ता से मैक्सिमम से लेफ्ट साइड कन्फ्यूजन तो आमको ये रास्ता जीवार ना आगे आउ टर्निंग अच्छे से टर्निंग लेफ्ट साइड आमको जीवार अच्छे। तो भिडियो कंटिन्यू रह बहुत ही बढ़िया मस्त लगे आगे देख रोड ट्रिपटा है बढ़िया मस्त लगे तो आमको ये रास्ते जीवार अच्छे। तो बर्तमान यहाँ पलि आसलु बर्तमान यहाँ छोटिया बेसी बोले टाउन लास्ट टाइप अच्छे यहाँ इे जीमा इे गला आखि रास्ता देखमा आउ तो देखु तो वीडियो बन रहा बहुत ही बढ़िया लगवा। तो बर्तमान आम गाँ लास्ट के पलि आसलु तो इन आसला भी बाकी रास्ता आउट कन्फ्यूजन लोग यहाँ ये आगे बढ़मा आगे बढ़ला गोटे डबल रास्ता आसवा देख जो गाँ लास्ट के पुलिस में लेफ्ट रास्ता अच्छे राइट साइड जीवार लेफ्ट साइड गले पुणी आम भवानीपटना बाहर के पलि जीमा यहाँ तो ये आमके राइट साइड रास्तार पलि आसबार अच्छे राइट साइड रास्ता गला आगे गोटे गाँ आसवा बर्तमान से गाँव में भेटमा चलो। तो बर्तमान पलि आस से गाँ के रखी मैं रखी जगहटा जेनता आसला बेले आगे प्रोब्लेम नहीं हबार अच्छे। तो बर्तमान आगे बढ़मा चलो बहुत ही बढ़िया सीनरी अच्छे देखा जाऊ आगे गले काଣା केनता हो जेहेतु आम संडे दिन बाहरी जाइए यहाँ तो प्रबल भिड़ देख गाड़ी मन भी बहुत जाम हो प्रबल भिड़ आज प्रबल बहुत गाड़ी जाऊँचे लॉकडाउन खुलीगला भी कलाहांडी रे बहुत ही भिड़ होचन आज बहुत ही बढ़िया सीनेरी भी अच्छे देख बेसी खरा नहीं करवा जस्ट एंता मेघुआ पाक टी कर बादलिया पाक कर देखु तो केनता पूरा लोग भिड़ पूरा जोरदार भिड़। तो बर्तमान आम पलि आसलु यहाँ रावणद्वार पाखापाखि टे कि अल्प टाइम पर आम पहुँची जा रावणद्वार के बहुत ही बढ़िया सीनरी अच्छे बोले मौसमटा आज बहुत ही बढ़िया मजा लगुच देखुव पार्क जेनता के पूरा आम बुलवा का भी बढ़िया है एक्चुअली जब कार आसबार कथा कारटा निजर थिला हेले आम दादा गोटे मागला से दीदेलु तो ये बैक रे पलि आसलु यहाँ। तो चलो जी बर्तमान रावणद्वार पाखापाखि आसले भेटमा आगुरी जेनता गोटे कन्फ्यूजन रास्ता थिला बर्तमान सेंता गोटे कन्फ्यूजन रास्ता आसवा जेनटा कि आम लेफ्ट माने ना राइट जीवार से जेनता लेफ्ट नहीं राइट जीलु बर्तमान देख ये रास्ता आमके सीधा नहीं जगह राइट नेबार अच्छे जे रास्ते भी आसला आमके राइट नेबार अच्छे ठीक अच्छे। तो बर्तमान आम रावणद्वार रास्ता अभिमुखे गमन कलु तो देखा जो आगे गले मीट करमा। तो बर्तमान आम गेट के पलि आसलु बर्तमान टिकट करमा टिकट कर सारा आगे बढ़मा। तो लास्ट टाइम गोटे भी आम आसी जगह के जेन मैंने देखा से देखी नब भिडियोटा बहुत ही बढ़िया मजा लगी आ नुआ कर मॉडिफाई कर बहुत ही बढ़िया मजा लगुच। तो बर्तमान जो तार पाखे जीमा जहाँ जन पिछा टिकटा 20 टଙ୍କା हाँ रिजर्व वाले रोचन जन पिछा टिकटा 20 टଙ୍କା। चलो हम टिकट सरीगला बर्तमान चलो आम आगे बढ़मा आगे बढ़ला आम जे डायरेक्ट वाटरफॉल पाखे भेटमा तापर से जहाँ देखा जीवा। तो आम पलि आसलु यहाँ रावणद्वार वाटरफॉल पाखापाखि आम फ्रेंड मैंने गोटे मीट भेटलु यहाँ आसी भवानीपटना रही से मीट कलुटा जस्ट
अब से मैंने भी आम संगे संगे मिसिक आसले जस्ट से गेट रू मीट कल मन के बोधे ये जगह पिकनिक सब स्टार्ट हो लोक मैंने पिकनिक करुचन। तो बर्तमान आग को गमन करवा बर्तमान पलि आसला यहाँ देख वाटरफल पाखापुखी। तो ये ब्रिज क्रॉस कलापर आम पलि आसमु वाटरफल के। तो आज बहुत ही बढ़िया बनईचन यहाँ ना गोटे मॉडिफाई करिचन आगे तो आज बहुत ही लोग भीड़ अच्छन। तो चला फास्ट आगे वाटरफल सब देखीदेमा इन गोटे वाटरफल देखीदेमा तार ऊपर वाटरफलटा फिर देखीदेमा तापर आम नेक्स्ट वीडियोटा आगे बढ़ामा। चलो एना इटा गोटे अच्छे आउट आम जेन वाटरफलटा गोटे ऊपर अच्छे सेने जीमा सेनाटा देखीदेमा सेना गलापर सेना डिटेल्स देखा आ। तो आम पलि आसलुटा से आउट सब टॉप लेवल जेनटा वाटरफॉल थी सेने पलि आसलु। तो भिडियोटा ओनली फॉर थिला रोड ट्रिप्स कारण एंजॉय कलु सेटा एका थिला बेसी किसी एंजॉय नहीं कर जस्ट खाली तुमको बताला शो कराला कि एटा कलु इटा नहीं बोलिकी। तो आम टॉप लेवल पलि आसलु। आज वीडियो केनता लागला कमेंट जनाब सर आ चैनल के टिके लाइक शेयर और सब्सक्राइब करबो। तो टेक केयर बाय बाय जय हिंद।